রাজ্য জুড়ে এসএসসি দুর্নীতি ছাব্বিশ হাজার শিক্ষকের চাকরি চুরির প্রতিবাদে এবং সংখ্যালঘু তোষণের বিরুদ্ধে আইন অমান্য আন্দোলনে বিজেপির শিলিগুড়ি সাংগঠনিক জেলা কমিটি বিজেপির পক্ষ থেকে বৃহস্পতিবার মহাত্মা গান্ধীর চক থেকে প্রতিবাদ মিছিল বের করা হয় প্রতিবাদ মিছিলে অংশ নেন সাংসদ রাজু বিস্তা বিধায়ক আনন্দময় বর্মন দুর্গা মুর্মু জেলা সভাপতি অরুণ মন্ডল শিলিগুড়ি মহকুমা শাসকের কার্যালয়ের সামনে পুলিশের ব্যারিকেড ভেঙে আইন অমান্য করেন বিজেপি কর্মী সমর্থকরা মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের পদত্যাগের দাবিতে তুমুল বিক্ষোভ দেখান তারা পুলিশের সঙ্গে ধস্তাধস্তি হয় বিজেপি কর্মীদের এরপর পথ অবরোধ করেন তারা মুখ্যমন্ত্রীর ছবিতে অগ্নি সংযোগ করে প্রতিবাদ জানানো হয় दो तीन प्रश्न उठते हैं जिनके अब दोबारा जब सिलेक्शन होगा और जिनकी जेनुइन तरीके से भर्ती हुई थी अब उनका एज बार हो गया तो क्या आप उनको अलाउ करोगे या सरकार उनको कंपनसेट करेगी और जो भ्रष्ट तरीके से जिनकी भर्ती हुई थी उनका तनख्वाह और उनका जो बेनिफिट था वो वापस लिया जाएगा ये तमाम प्रश्न का जवाब मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को देना है दूसरा आज पश्चिम बंगाल में हिंदुओं के साथ जो अन्याय अत्याचार हो रहा है चुन चुन कर हिंदू गांव में जा कर के हिंदुओं को मारा जा रहा है उसका जवाब मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से चाहिए जो बंगाल में हो रहा है और जो कश्मीर में हुआ है उसमें भी एक समानता है कश्मीर में आपने देखा कल चुन चुन करके नाम पूछ करके जात पूछ करके हिंदुओं को मारा गया आज पश्चिम बंगाल में वही हो रहा है पश्चिम बंगाल में हिंदुओं के घर चुन चुन कर जलाए जा रहे हैं हिंदुओं को चुन चुनकर मारा जा रहा है जो कश्मीर में हुआ वो पाकिस्तान से आए जो बंगाल में हो रहा है वो बांग्लादेश से आए अब जो है मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को यह जवाब देना है आखिर हिंदुओं का गुना क्या है